मैं डॉक्टर रमेश धमीजा हूँ। एमडी मेडिसिन हूँ। 80 के अंदर मैंने एमडी मेडिसिन करी थी। 81 मार्च से मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ और अप्रोक्सीमेटली 45 ईयर्स हो गए मुझे प्रैक्टिस करते हुए मेडिसिन। मैं आगरा में शाहगंज एरिया के अंदर प्रैक्टिस करता हूँ और कंसल्टेंट फिजिशियन हूँ मेडिसिन की, प्लस डायबिटोलॉजिस्ट एंड हाइपरटेंशन वगैरह के और थायराइड के पेशेंट्स मेरे पास बहुत ज्यादा हैं। अब मैं अपना टॉपिक शुरू कर देता हूँ। मैं आज की इस डिस्कशन में बच्चों में पुरानी खांसी का तुरंत निदान और इलाज कैसे किया जाए ये डिस्कस करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं कि बच्चे की खांसी क्यों नहीं जा रही। यह किसी भी अन्य खांसी की तरह शुरू तो होती है, शायद सर्दी के साथ, लेकिन फिर ये बस बनी रहती है। सप्ताह बीत जाते हैं और खांसी बनी रहती है। माता पिता के रूप में चिंतित महसूस करना और जवाब चाहना स्वाभाविक होता है। आइए हम बच्चों में पुरानी खांसी पर चर्चा करते हैं। हम यह पता लगाएंगे कि बच्चों में खांसी को पुराना क्या बनाता है, इसके क्या कारण हो सकते हैं, डॉक्टर इसका पता कैसे लगा सकते हैं, और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि मदद के लिए क्या किया जा सकता है। तो बच्चों में पुरानी खांसी वास्तव क्या है, डॉक्टर आमतौर पर एक खांसी के रूप में डिफाइन करते हैं जो 4 हफ्ते से ज्यादा सीमित रहती है। अगर कोई खांसी हम लोग डिफाइन करते हैं ये एक लंबे समय तक भी रह सकती है, खासतौर पे जब आप अपने छोटे बच्चे को दिन ब दिन खांसते हुए सुन रहे हो। ये समझना महत्वपूर्ण है, यह सिर्फ एक नियमित खांसी नहीं है और इस पर ध्यान देने की जरूरत है। बच्चों में पुरानी खांसी के क्या कारण है ये हम जान लेते हैं। इतने लंबे समय से मौजूद खांसी के पीछे क्या कारण हो सकते हैं। एक बच्चे को पुरानी खांसी होने के कई कारण हैं। आम कारण जो हो सकते हैं वो ये हो सकते हैं कि श्वसन संक्रमण हो सकता है, यानी कि सांस की नलियों में इन्फेक्शन हो सकता है। वायरस का इन्फेक्शन हो सकता है जो ऊपर के अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में हो सकता है। ब्रोंकाइटिस हो सकती है या निमोनिया। ये लंबे समय तक खांसी का कारण बन सकते हैं, खासकर अगर एक बच्चा लगातार कई इन्फेक्शंस का अनुभव कर रहा हो। ये एलर्जी भी हो सकती है नासिका शोथ में। ये एलर्जी कई कारणों के कारण हो सकती है जो आपके बच्चे की इम्यून सिस्टम में प्रतिक्रिया को ट्रिगर करती है। एलर्जी वाले नासिका शोथ वाले बच्चे बहुत छींकते हैं, उनकी नाक से लगातार पानी बहता रहता है और अक्सर अपनी खुजली वाली पानी वाली आंखों को रगड़ सकते हैं। अस्थमा भी एक कारण हो सकता है, कफ वेरिएंट अस्थमा, जहाँ खांसी प्राथमिक लक्षण है। बच्चों में पुरानी खांसी का कारण हो सकता है। अस्थमा किसी भी उम्र में हो सकता है। हम अक्सर अस्थमा को घबराहट के रूप में सोचते हैं जो सांस लेते समय सीटी की आवाज होती है, लेकिन वास्तव में खांसी भी उतनी ही आम है। वास्तव में कभी कभी खांसी अस्थमा का एकमात्र लक्षण होता है, जैसे डॉक्टर कफ वेरिएंट अस्थमा कहते हैं। क्रोनिक साइनोसाइटिस भी एक कारण हो सकता है। क्रोनिक साइनोसाइटिस वाले बच्चों में मोटा पीला हरा नाक से सिक्रीशन आता है। ये चेहरे के दबाव या दर्द की ये चेहरे में दबाव या दर्द की शिकायत कर सकते हैं, विशेष रूप से गाल और माथे के आसपास। कुछ स्थितियों में पोस्ट भी कारण हो सकता है। गले के पिछले हिस्से में म्यूकस निकलता है, विशेष रूप से जब आपका बच्चा लेटता है, जिससे रात में खांसी शुरू हो जाती है। माता पिता अपने बच्चे को पहली बार बिस्तर पर लेटते हुए अधिक खांसते हुए देख सकते हैं या वे रात में खांसते हुए जाग सकते हैं। एक कारण होता है फॉरेन बॉडी एस्पिरेशन। समथिंग एज सिंपल एज इनहेलिंग ए फॉरेन ऑब्जेक्ट कैन बी द रीजन। कल्पना कीजिए एक बच्चा गलती से खिलौने का एक छोटा सा हिस्सा या भोजन का एक टुकड़ा निगल जाता है जो गलत रास्ते से नीचे चला जाता है और उसके वायु मार्ग में फंस जाता है। यदि इस वस्तु को नहीं हटाया जाता है तो ये लगातार खांसी का कारण बन सकता है। कभी कभी घरघराहट के साथ एक 8 साल की लड़की का एक वास्तविक जीवन का मामला एक उदाहरण के रूप में बताते हैं, जो 15 महीने तक चलने वाली पुरानी खांसी से पीड़ित थी। अनगिनत परीक्षणों और मूल्यांकनों के बाद डॉक्टरों ने आखिरकार उसके दाहिने फेफड़े के निचले हिस्से में एक छोटे से गेहूं के कण की उपस्थिति खोजी। ये एक शक्तिशाली उदाहरण है कि कभी कभी लगातार खांसी के आश्चर्यजनक और छिपे हुए कारण भी हो सकते हैं। कुछ कम सामान्य कारण भी हो सकते हैं। पुरानी खांसी का एक संभावित कारण पर्ट्यूसिस है, जिसे काली खांसी के रूप में जाना जाता है। यह एक जीवाणु संक्रमण है जो तीव्र अनियंत्रित खांसी के दौरे का कारण बनता है।
कई मामलों में लंबे समय तक खांसने के बाद बच्चे को हवा के लिए हांफना पड़ता है, जिससे एक विशिष्ट काली आवाज पैदा होती है, जिसको काली खांसी भी हम लोग बोलते हैं। पर्ट्यूसिस से होने वाली खांसी महीनों तक रह सकती है और विशेष रूप से शिशुओं और छोटे बच्चों में गंभीर जटिलताओं का कारण बन सकती है। इनमें एपनिया, जहां सांस लेना अस्थायी रूप से बंद हो जाता है, कम ऑक्सीजन स्तर, निमोनिया, दौरे, चरम मामलों में मृत्यु भी शामिल हो सकती है। कुछ बच्चों में अस्पताल में भर्ती करने की आवश्यकता भी हो सकती है। इसलिए माता पिता को अपने बच्चों में इस तरह की अजीब खांसी की आवाज से सावधान रहना चाहिए और तुरंत चिकित्सा सहायता लेनी चाहिए। सबसे अधिक बार होने वाले कारणों में से एक, विशेष रूप से छोटे बच्चों जैसे शिशुओं, लंबे समय बैक्टीरियल ब्रोंकाइटिस या संक्षेप में प्रोट्रैक्टेड बैक्टीरियल ब्रोंकाइटिस (पीबीबी) है। कभी कभी एक बच्चे को तीव्र खांसी होने के बाद गीली खांसी लंबे समय तक बनी रहती है। इसके बाद प्राथमिक सिलियरी डिस्काइनेसिया या पीसीडी नामक एक स्थिति होती है। ये एक ऐसी स्थिति है जिसके साथ बच्चे अपने जीन के कारण पैदा होते हैं। ये उनके वायुमार्ग और उनके शरीर के अन्य हिस्सों में सीलिया नामक बाल जैसी छोटी संरचनाओं को प्रभावित करती है। माना जाता है कि ये सीलिया बलगम को साफ करने में मदद करते हैं, लेकिन पीसीडी में वे ठीक से काम नहीं करते हैं, जिससे वायुमार्ग बलगम का निर्माण होता है और एक पुरानी गीली खांसी होती है जो अक्सर शैशवावस्था में बहुत जल्दी शुरू होती है। दुर्लभ मामलों में खांसी सिस्टिक फाइब्रोसिस का संकेत हो, जिससे बार बार संक्रमण और लंबे समय तक सांस लेने की समस्या उत्पन्न होती है। इसके अलावा बड़े एपिग्लोटिस डाल सकते हैं, खांसी को ट्रिगर करते हैं। इसी तरह एक लंबा युगला एक सीखा हुआ व्यवहार है जो किसी अंतर्निहित बीमारी से प्रेरित नहीं है। ये याद रखना महत्वपूर्ण है कि बच्चों में खांसी उनके वायुमार्ग में कहीं से भी आ सकती है। नाक से लेके फेफड़ों में छोटी वायु थैली तक खांसी एक सामान्य तरीका है जिससे शरीर इरिटेशन के प्रति प्रतिक्रिया करता है, चाहे वह वायुमार्ग में कहीं भी हो। और जबकि बच्चों के लिए खांसना आम है, विशेष रूप से सर्दी के साथ एक खांसी जो कई हफ्तों तक रहती है, माता पिता के लिए चिंता का विषय हो सकती है। डॉक्टर को कब दिखाना चाहिए, इस बारे में हम चर्चा करते हैं। आपको तुरंत चिकित्सा सहायता लेने के लिए प्रेरित करते हैं। ये संकेत है कि खांसी एक अधिक के कारण हो सकती है। रेड फ्लैग साइंस लक्षणों में शामिल है फेफड़ों की बीमारी, एक पारिवारिक इतिहास, नवजात अवधि में शुरू हुई खांसी, अचानक खांसी की शुरुआत, खून की खांसी आने की समस्याओं से जुड़ी खांसी, निगलने में कठिनाई या गंभीर उल्टी, एक पुरानी नम खांसी जो थूक पैदा करती है, रात में पसीना या वजन घटना, और एक खांसी जो लगातार बिगड़ रही हो। यदि आपके बच्चे को इनमें से कोई भी लक्षण है तो आगे के मूल्यांकन को तुरंत डॉक्टर को दिखाना महत्वपूर्ण होता है। अब निदान क्या है? बच्चों में पुरानी खांसी वयस्कों में पुरानी खांसी से अलग होती है, जिसके विभिन्न कारण हैं और इसे प्रबंधित करने के तरीके होते हैं। जबकि बच्चों में अधिकांश खांसी कुछ हफ्तों के भीतर ठीक हो जानी चाहिए। 4 सप्ताह से अधिक चलने वाली खांसी के लिए एक चिकित्सा पेशेवर द्वारा जांच की आवश्यकता होती है। जब आप डॉक्टर के पास जाएं तो क्या उम्मीद करें? सबसे पहले हिस्ट्री ली जाती है। डॉक्टर पहले एक चिकित्सा इतिहास जानते हैं जो पूरी तरह से शरीर हिस्ट्री के लिए पूछेंगे। पुरानी खांसी का प्रभावी ढंग से इलाज करने के लिए डॉक्टरों को समझने की आवश्यकता होती है कि खांसी को क्या चीज ट्रिगर कर रही है। सबसे पहले डॉक्टर खांसी का एक अच्छी हिस्ट्री प्राप्त करने के लिए काफी सारे सवाल पूछेंगे। गीली और सूखी खांसी के बीच में अंतर करना भी बहुत महत्वपूर्ण होता है। गीली खांसी में बलगम का उत्पादन होता है, जबकि सूखी खांसी में कोई उत्पादन नहीं होता। छोटे बच्चों में बलगम को अक्सर बाहर निकालने के बजाय निगल लिया जाता है, इसलिए खांसने के बाद उल्टी में बलगम जमा होने का संकेत हो सकता है। बलगम में रक्त की उपस्थिति हालांकि कम बात है, लेकिन चिंताजनक लक्षण होता है। चाहे खांसी अचानक शुरू हुई हो या धीरे धीरे विकसित हुई हो, ये कितने समय तक चली है और यदि ये पूरे दिन बदलती रहती है तो सभी संभावित कारणों को कम करने में मदद हम कर सकते हैं। कुछ पैटर्न भी मदद कर सकते हैं। उदाहरण के लिए एक खांसी जो रात में खराब हो जाती है या केवल दिन के विशेष समय के दौरान दिखाई देती है। विशेष रूप से यदि बच्चे के सोते समय खांसी पूरी तरह से गायब हो जाती है
तो ये खांसी की आदत का सुझाव देता है। यदि अस्थमा, एलर्जी या अन्य श्वसन स्थितियों के ज्ञात मामले हैं, बड़े इतिहास महत्वपूर्ण होता है। सिगरेट के धुएं, प्रदूषकों, गर्म ईंधन या तेज गंध के संपर्क में आने से श्वसन पथ में इरिटेशन हो सकता है और पुरानी खांसी में योग, क्योंकि कुछ दवाएं जैसे कि एस इनहिबिटर्स दुष्प्रभाव के रूप में खांसी पैदा करती हैं। शारीरिक परीक्षा, एक व्यापक परीक्षा हमको काफी क्लू प्रदान करती है। एग्जामिनेशन जैसे बच्चे के तापमान, ऊंचाई, वजन जैसे विकास मापदंडों की जांच करना और खराब विकास या कुपोषण किसी भी संकेत की तलाश करना इसमें शामिल होता है। उंगलियों की क्लबिंग भी देखी जाती है जो पुराने फेफड़ों की बीमारी का सुझाव देती है। और सूजन, लिम्फ नोड्स या एलर्जी भी हमको जान लेनी चाहिए। ऊपरी वायु मार्ग की जांच में बच्चे की आवाज सुनना और रोना भी शामिल है और शोर भरी आवाज लेने के लिए जांच करना, जैसे इंस्पिरेटरी स्ट्राइडोर, जो कि एक बाधा का संकेत दे सकता है। कान, नाक और गले की जांच संभावित शारीरिक या संक्रामक कारणों की पहचान करने में मदद करती है। स्टेथोस्कोप से फेफड़ों को सुनने से घरघराहट या दरार जैसी असामान्य आवाजों का पता लगता है और सांस लेने के पैटर्न को देखने से पता चल सकता है कि बच्चा सांस लेने के लिए अतिरिक्त प्रयास कर रहा है या नहीं। यदि जांच के दौरान खांसी देखी जाती है तो इसकी ध्वनि और आवृत्ति नैदानिक प्रभाव का समर्थन कर सकती है। एकत्रित इतिहास और भौतिक निष्कर्षों से प्रतिरूप उभरने लगते हैं। उदाहरण के लिए नवजात अवधि में शुरू होने वाली खांसी जन्मजात स्थितियों, आकांक्षा, शुरुआती फेफड़ों के संक्रमण या सिस्टिक फाइब्रोसिस की ओर इशारा कर सकते हैं। अचानक खांसी की शुरुआत सांस द्वारा ली जाने वाली भारी वस्तु के बारे में चिंता पैदा कर सकती है। ऐसे मामलों में जहां बच्चा आमतौर पर अस्वस्थ दिखाई देता है या अन्य स्थायी लक्षणों के साथ रिकरेंट एस्पिरेशन प्रस्तुत होता है, तपेदिक या इम्यून सिस्टम डिसऑर्डर या पुरानी ब्रोंकाइटिस जैसे निदान का पता लगाया जा सकता है। नव खांसी की प्रकृति सबसे बड़ा संकेत है। घरघराहट या सांस फूलने से जुड़ी खांसी, अस्थमा, एक फॉरेन बॉडी एस्पिरेशन, हृदय रोग, संपीड़न जो ब्रोंकियो मलेशिया की ओर इशारा करती है। सांस की तकलीफ और फेफड़ों की एक प्रतिबंधात्मक समस्या के साथ एक खांसी अंतरामलीय फेफड़ों की बीमारी का संकेत दे सकती है। एक खांसी जो एक विशेषता काली ध्वनि के साथ में आती है, काली खांसी का उत्कृष्ट संकेत है। एक मेटेलिक कर्कश या हॉर्न बजाने वाली खांसी श्वास नली या ग्लॉटिस जलन या एक मनोवैज्ञानिक खांसी का सुझाव दे सकती है। एक गीली या उत्पादक खांसी ब्रोंकाइटिस या मवाद या बलगम उत्पादन के साथ फेफड़ों की अन्य स्थिति का एक सुझाव दे सकती है, जैसे सिस्टिक फाइब्रोसिस। एक खांसी जो लगातार बढ़ती है और बदतर होती जा रही है। एक भारी शरीर, एक ढह गए फेफड़ों के लोग, तपेदिक या छाती में बढ़ते द्रव्यमान की ओर इशारा कर सकती है। और वास्तविक रक्त को खांसना न केवल नाक से खून या गाल से काटने से खून या ग्रोइंग मास इन चेस्ट, फेफड़ों के फोड़े, ब्रोंकाइटिस, तपेदिक या लंग्स का इन्फेक्शन अंत में कुछ कारणों में बच्चे की खांसी को बढ़ा सकते हैं, जैसे कि व्यायाम, उत्तेजना, ठंडी हवा, रात के समय या वातावरण में परिवर्तन, जैसे पालतू जानवरों के आसपास होना अस्थमा का सुझाव दे सकते हैं। निगलने या भोजन से संबंधित परीक्षण पुरानी खांसी का कारण पता लगाने की मदद के लिए डॉक्टर प्रयोगशाला परीक्षणों की सलाह देते हैं, जैसे श्वसन परीक्षा। आपके बच्चे के इतिहास की को समराइज करते हैं, लक्षणों के बारे में पूछते हैं, स्टेथोस्कोप वगैरह लगाते हैं। यदि आपका बच्चा म्यूकस थूक रहा है तो ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन के बारे में पता लगता है और उसके लिए हम लोग एक्सरे कराते हैं और एक्सरे से हम लोग काफी कुछ पता लगाते हैं। पुरानी खांसी के कारण की पहचान करने के लिए फेफड़े का एक्सरे जरूरी है और 5 साल से कम उम्र के बच्चों में एक्सरे वगैरह हम लोग कराते हैं। फिर हम लोग स्पायरोमीट्री करते हैं। स्पायरोमीट्री से हम ये पता लगाते हैं कि आपका बच्चा कितनी और कितनी जल्दी सांस ले सकता है। फिर ब्रोंकोडायलेटर चुनौती परीक्षण हम लोग कर सकते हैं। इससे अस्थमा की जांच हम लोग करते हैं और उस ड्रग को हम टेस्ट करते हैं जो वायु मार्ग को खोलने के लिए हम लोग प्रयोग करते हैं। और एक टेस्ट और होता है इम्पल्स ऑसिलोमेट्री, कि छोटे बच्चों के सामान्य श्वास के दौरान वायु मार्ग
प्रतिरोध को मापते हुए कर सकते हैं। एक ब्रोंकोस्कोपी टेस्ट होता है, वो हम लोग करते हैं। बाकी पुरानी खांसी वाले बच्चों की देखभाल के लिए कुछ और तरीके होते हैं, और बाकी हम लोग ये सुनिश्चित करते हैं कि आपका बच्चा पौष्टिक और संतुलित आहार लेता है कि नहीं। सूखे, कुरकुरा और तले हुए खाद्य पदार्थों से बचना चाहिए, जो कभी कभी गले में जलन पैदा कर सकते हैं। उन्हें बहुत सारा गर्म और कमरे के तापमान पर पानी पीने के लिए हम लोग प्रोत्साहित करते हैं। ठंडे पेय से बचना चाहिए, क्योंकि तापमान में परिवर्तन कभी कभी संवेदनशील वायु मार्ग वाले बच्चों में खांसी को ट्रिगर कर सकता है। दिन में कम से कम 30 मिनट रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए, और सुनिश्चित करना चाहिए कि पर्याप्त आराम मिले, कम से कम 8 घंटे की नींद मिले। अच्छा वेंटिलेशन, धुएं से बचना चाहिए। रासायनिक प्रदूषण मतलब किसी भी तरह के केमिकल इरिटेंट्स वगैरह वहां नहीं होने चाहिए। प्रॉपर वेंटिलेशन होना चाहिए, और डॉक्टर को दिखाना चाहिए। और इस तरह से डॉक्टर पूरा तरह से हिस्ट्री से, डायग्नोसिस से, टेस्ट से पूरा हम लोग देख सकते हैं कि डायग्नोस कर सकते हैं, अभी सिफारिश कर सकते हैं। लास्ट में हम समराइज करने के लिए बता सकते हैं कि बच्चों में पुरानी खांसी 4 सप्ताह से अधिक तक चलने वाली खांसी होती है। यदि आपके बच्चे को खांसी है, दूर नहीं हो रही है, तो इसके कई कारण हैं। कुछ संकेत जैसे खून की खांसी, वजन कम होना, या सांस लेने में कठिनाई को हम रेड सिग्नल मानते हैं, जिसका अर्थ है कि आपको तुरंत चिकित्सा सहायता लेनी चाहिए। इलाज इस बात पर निर्भर करता है खांसी किस वजह से हो रही है। इसमें दवाएं शामिल हैं, ट्रिगर्स शामिल हैं। ट्रिगर से बचना पड़ेगा, घर में कुछ बदलाव करने पड़ेंगे, प्रॉपर वेंटिलेशन करना पड़ेगा। कोई इरिटेंट है तो इरिटेंट से बचना पड़ेगा, सरल घरेलू उपचार करने पड़ेंगे। और खांसी अगर लंबे समय तक रह रही है तो प्रतीक्षा नहीं करनी पड़ेगी, डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा। जल्दी अच्छी सही देखभाल करनी पड़ेगी, जिससे आपका बच्चा बेहतर महसूस करे।